पंछियों की ऐसी आवाजें जिन्हें आज तुम पहली बार सुनोगे, तो लाइक और सब्सक्राइब कर दो अगर ये डॉग तुम्हें क्यूट लगता है, वरना ये मक्कर तुम्हें काट लेगा। नंबर 1, कॉमन लून। ये बर्ड अपने हॉन्टिंग कॉल के लिए मशहूर है। जब रात के समय इसका वेलिंग कॉल सुनाई देता है तो ऐसा लगता है कि जैसे कोई रो रहा हो। नंबर 2, कैपेचिन बर्ड। इसकी आवाज बिल्कुल किसी एलियन के स्पेसशिप की तरह लगता है, और अगर इसकी आवाज तुम जंगल में रात को सुन लो तो तुम्हारी बैंड बज सकती है।